आप सबको शायद अच्छी तरह याद होगा कि 2019 के अगस्त में हुकूमत पाकिस्तान ने सिंगल यूज़ पॉलिथिन बैग्स या एक बार इस्तेमाल किए जाने वाले प्लास्टिक के थैलों के इस्तेमाल और फरत पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी थी इस पाबंदी का इलाक़ बुनियादी तौर पर विफाकी दारुलकूमत इस्लामाबाद में हुआ था लेकिन इसके बाद दीगर सूबों ने भी इस परमल करना शुरू कर दिया था उस वक्त दुकानदारों को इस काम से रोकने के लिए कि वो ये पॉलीथीन बैग्स फ़रोख ना कर सकें रेड्स भी की गई जुर्माने भी किए गए और फैक्ट्रियाँ भी सील की गई एक बार इस्तेमाल किए जाने वाले इस पॉलीथीन बैग की ख़रीदो फरोख पर 25 से लेकर पचास हज़ार रुपये तक जुर्माना हो सकता है जब इस पाबंदी का न्यायाक हुआ तो बहुत से लोग बायोडिग्रेडेबल मटेरियल के थैले ख़रीदने लगे अपने साथ कपड़े के थैले भी दुकानों पर लाने लगे लेकिन देखते ही देखते ये रुझान कम होने लगा और दुकानों पर फिर से सिंगल यूज़ के पॉलीथिन बैग नज़र आने लगे हैं लेकिन आखिर ऐसी क्या बात है जो माहिर मालियात इन थैलों को इतना नुकसानदेह समझते हैं देखिए एक तो जो ज़्यादातर पाकिस्तान में जो बैग इस्तेमाल हो रहे हैं वो बायो डिग्रेडेबल नहीं है इसकी वजह से उनकी बहुत लंबी लाइफ होती है और वो आम तौर पे हमारे शहरों में सेवेज सिस्टम को चौक करते हैं हमारे देहातों में भी जब वो हमारे खेतों में फैल जाते हैं तो उनकी वजह से जर्मिनेशन के मसाइल होते हैं हमारी जो फसलें हैं वो मुतासर होती हैं इसके अलावा जो हमारी वेस्ट है वो इस तरह की इकट्ठी होती रहती है कि जो आराम से डिग्रेड नहीं होती है और उसके अंबार और ढेर लगते रहते हैं इससे वाइल्ड लाइफ भी इफेक्ट होती है चूँकि अगर वो इसको खा लें तो उनके लिए सेहत के बीमारियां, मसाइल पैदा होते हैं बीमारियाँ पैदा होती हैं 2019 में जब इन थैलों के इस्तेमाल पर पाबंदी लगी तो हुकूमत के अपने शुमार के मुताबिक सालाना तौर पर 55 अरब ऐसे थैले इस्तेमाल हो रहे थे दूसरी तरफ ज़ल हुकूमत है जिसका काम इन कवानीन का इतलाक़ करवाना है उनके मुताबिक अब भी इन थैलों की खरीदो फरोख के रोकथाम के लिए दुकानों पर रेड्स भी हो रही हैं दुकानदारों को जुर्माने भी किए जाते हैं बहुत सी जगहों पर इन थैलों को कब्जे में भी ले लिया जाता है लेकिन फिर भी बात बंद क्यों नहीं रही जुर्माने भी करते हैं लेकिन इसको हम हंड्रेड परसेंट क्यों रेडिकेट नहीं कर सके क्यों क्योंकि देखें इस्लाम के अंदर हमारे पास सात असिस्टेंट कमिश्नर्स हैं सात असिस्टेंट कमिश्नर्स डेली बेसिस के ऊपर पचास सौ सत्तर दुकानें चेक कर लेंगे दो सौ कर लेंगे तीन सौ कर लेंगे लेकिन इस्लामाबाद के अंदर जो तीस हज़ार डिफरेंट आउटलेट्स हैं जब तक आवाम ख़ुद इसको बाइकआट नहीं करेंगी जब तक ट्रेडर एसोसिएशन इसको खुद बाइकआट नहीं करेंगी ये सिर्फ पुलिसिंग के थ्रू इम्प्लीमेंट करना इसको इम्पॉसिबल हो जाएगा और ये एक कल्चर के तौर पर हमें अडॉप्ट करना पड़ेगा इसलिए हमने अपनी स्ट्रैटी को थोड़ा सा मॉडिफ़ाई किया और अब हम अवेयरनेस के ऊपर बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं डेली बेसिस के ऊपर हमारी पुलिसिंग वाला काम भी चल रहा है मेजिस्ट्रेट चाहते हैं छापे भी मारते हैं लेकिन बात शायद सिर्फ पाबंदी लगाने से बनेगी नहीं माहरे मालियात ये समझते हैं कि चाहे कारोबारी अफराद हो या आम शहरी इन्हें इस थैलों के इस्तेमाल से रोकने के लिए कुछ तरीके ऐसे भी हैं जिसमें इंतजामिया और पुलिस दोनों का अमल दखल कम से कम है और वो कारगर भी हैं Uh, मेरे ख्याल में इंडस्ट्री के लिए इंसेंटिव्स होने चाहिए कि वो ऐसे बैग्स बनाएँ जो डिग्रेडेबल हैं मतलब उनके लिए जो ये सिंगल यूज़ पॉलीथीन बैग्स हैं ये बनाना एक्सपेंसिव होना चाहिए और उसमें उनकी प्रॉफिट्स कम होने चाहिए फिर कंज्यूमर के लिए भी इसी तरह से कुछ इंसेंटिव्स होने चाहिए मिसाल के तौर पे अगर ये हो कि मार्केट में ऐसे बैग्स अवेलेबल हैं जिनके हैंडल्स हैं और जो आप लाग बड़े अरसे तक आप जिनको रख सकते हैं आ, वो, वो दिखने में भी अच्छे लगते हैं और उसकी कोई प्राइस भी हो मैं मार्केट में जाऊं मैं वो लेना चाहूं और तो वो मुझे उसके चार रुपये पाँच रुपये पे करने पड़े तो ज़्यादा इम्कान मैं आऊँगा वो संभालने के लायक भी है क्योंकि वो बना हुआ अच्छा है मैं उसको संभाल के रख दूँगा अगली दफ़ा साथ ले जाऊँगा और उसमें चीज़ें लेके आऊँगा पाकिस्तान के अलावा दुनिया भर में चालीस ऐसे हैं जहाँ पर इस एक बार इस्तेमाल किए जाने वाले पॉलीथीन के बैग के इस्तेमाल पर मुकम्मल पाबंदी है माहिर माहौलियात हों या हकूमती अरकान दोनों ही इस बात पर मुतफ़ नज़र आते हैं कि इस पाबंदी का इतलाक़ इतना आसान नहीं इसके लिए ज़रूरी है कि मुस्तिल तौर पर एक आगाही मुहिम चलाई जाए और ऐसी पॉलिसीज़ अपनाई जाएँ जिससे लोग इसके इस्तेमाल को तर्क करने की तरफ़ रागब हो सकें यकीनी तौर पर इसमें शहरीों को अपना किरदार अदा करना ही होगा